मुझे डर था, आज शाम के लिए दाना नहीं है। मुझे पता है, मैं भी यही सोच रहा था। अगर बारिश के डर से घर बैठ गए तो हमारे बच्चे तो भूखे मर जाएंगे। तुम अब मुझे रोकना ना, मैं जा रहा हूँ अपने बच्चों के लिए। नहीं, मैं आपको ऐसे बारिश में नहीं जाने दूंगी। बहुत ठंडी हवा चल रही है, आप कैसे इतनी बारिश और ठंडी हवा में उड़ सकेंगे? और वैसे भी आपने आज दाना भी नहीं खाया है। आप कितना भी छुपा लो, मुझे सब पता है, आपको भूख भी लगी है। लाडो, मेरी जिंदगी तुम और मेरे बच्चे हैं। मेरे लिए तुम बहुत जरूरी हो। अगर मेरी आंखों के सामने तुम्हें कुछ हो, ये मैं कैसे देख पाऊंगा? मुझे जाना ही होगा। बस तुम उम्मीद न छोड़ना, मैं वापस जरूर आऊंगा। मैं अपने छोटे छोटे बच्चों को भूखा नहीं देख सकता। मैं इंतजार करूंगी। और ऐसा कहकर पापा चिड़िया दाना लेने के लिए निकल जाता है।